स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे हार्ड डिस्क के केबल और कनेक्टर्स के बारे में। तो आज हम साटा केबल, साटा हार्ड डिस्क ड्राइव के केबल और इसके कनेक्टर्स के बारे में जानेंगे। इसमें आप जानेंगे कि केबल क्या होता है, कैसे इसको यूज़ किया जाता है, कनेक्टर क्या होते हैं, इनका इस्तेमाल कैसे किया जाता है और हार्ड डिस्क को पावर कैसे दिया जाता है, इसको डेटा केबल कैसे लगा के उसका डेटा एक्सेस किया जाता है। तो जैसा कि हमने बात किया था पिछली वीडियो में, यहाँ मैं आपको पिछली वीडियो का एक थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा। यहाँ हमने बात करी थी कि ये डेटा के लिए होता है और ये पावर के लिए होता है। तो यहाँ आप समझ जाइए, जब मैं आपको बताने वाला हूँ, ये डेटा वाला पोर्ट है और ये पावर केबल के लिए पोर्ट है। तो इसको रखते हैं साइड। अब हम बात करते हैं इनके केबल और कनेक्टर्स की। तो स्टूडेंट, आप देख रहे हैं कि ये साटा हार्ड डिस्क का डेटा केबल बोला जाता है, जिसको साटा केबल भी कहा जाता है। साटा केबल, इसका इस्तेमाल डेटा के लिए किया जाता है, यानी डेटा ट्रांसफर करने के लिए। इसको एक पोर्ट हार्ड डिस्क में कनेक्ट किया जाता है, जो कि मैंने अभी आपको कनेक्टर दिखाया था, और दूसरा पोर्ट इसका मदरबोर्ड के साथ अटैच किया जाता है। तो इस तरह से जब ये केबल हार्ड डिस्क और मदरबोर्ड को कनेक्ट करने के काम में आती है, यानी एक तरफ हार्ड डिस्क में इसको अटैच किया जाएगा और एक तरफ मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हार्ड डिस्क और मदरबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए इस केबल का यूज़ किया जाता है। तो देखने में ये कुछ इस तरह से होती है। इसका कलर मैक्सिमम रेड होता है या ग्रीन कलर की भी ये आती है, और इसके साथ साथ ये ब्लैक कलर की भी आती है। तो अगर इस तरह से अगर आपको कोई भी केबल देखने को मिलती है तो आप समझ जाइए कि ये साटा केबल है। और इसके साथ ही यहाँ इसका लॉक होता है, जो कि इसको लॉक करने के काम में आता है ताकि ये निकल ना सके। और यहाँ इसका एक इसमें कट लगा हुआ रहता है, जिसमें कि ये इसको सपोर्ट करके होल्ड रखता है और इसको फिक्स करने के काम में आता है। यहाँ पर एक कट दिया रहता है और यहाँ एक इसका लॉक रहता है। लॉक करके इसको हार्ड डिस्क के साथ ये निकलता नहीं है और मदरबोर्ड के साथ ये अच्छे से फिक्स हो जाता है। तो ये लॉक दोनों तरफ होता है इसका, यहाँ भी एक लॉक रहता है। और इस केबल को हम साटा केबल बोलते हैं। मार्केट में ये 30 से 50 रुपए की आसानी से मिल जाती है। तो कभी भी आपका साटा केबल ख़राब हो जाता है तो आप इसको ईजिली अपने हाथ से लाके मार्केट से खुद से चेंज कर सकते हैं। इसको सिंपल लॉक को प्रेस करके निकाल देना है, और इसके साथ लगाने के टाइम भी लॉक को प्रेस करके लगाना है और इसको छोड़ देना है। तो ये हुई साटा केबल की, जिसका काम है डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए। तो यहाँ आप समझ गए होंगे कि साटा केबल का इस्तेमाल, साटा केबल का यूज़ है वो डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। किसके बीच में? हार्ड डिस्क और मदरबोर्ड के बीच में। यानी हार्ड डिस्क और मदरबोर्ड को कनेक्ट करने वाली केबल होती है, उसको साटा केबल कहते हैं। तो आई होप कि साटा केबल आपको समझ आ गई होगी। अब हम बात करते हैं पावर केबल की। तो जैसा कि मैंने आपको अभी दिखाया था यहाँ वीडियो में, ये जो कनेक्टर इसका होता है हार्ड डिस्क का, ये पावर के लिए रहता है। अब इसको कनेक्ट कैसे करेंगे, तो आइए वो चीज़ समझते हैं। तो यहाँ इसका जो पावर कनेक्टर होता है हार्ड डिस्क को कनेक्ट करने के लिए, वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। इसका इस्तेमाल हार्ड डिस्क के पावर कनेक्टर यानी पावर पोर्ट को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। इसको पावर कनेक्टर कहते हैं। और ये हार्ड डिस्क का जो पावर पोर्ट है उसमें कनेक्ट किया जाता है। यहाँ भी एक खांचा रहता है इसके अंदर, जो कि इसको फिक्स करने के काम में आता है, और ये लॉक का भी काम करता है। यहाँ इस तरह से खांचा रहता है, इसको लॉक करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। ये खुद से लॉक हो जाता है। और इसके साथ ही इसमें ये जो वायर आप देख रहे हैं, मेनली 4 वायर इसके अंदर होते हैं, जिनमें कि जो भी इसकी जो करंट चाहिए, इसको जो पावर चाहिए, वो इसको दिया जाता है इसकी मदद से। और ये होता है 4 पिन मोलेक्स कनेक्टर। तो एक तरफ तो आप समझ गए कि ये हार्ड डिस्क के पावर पोर्ट में लगा दिया। यहाँ मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ, आप समझ जाइए। हार्ड डिस्क के पावर पोर्ट में इसको कनेक्ट कर दिया। दूसरा, इसको पावर कहाँ से मिलेगा, तो ये 4 पिन मोलेक्स कनेक्टर जो होता है वो एसएमपीएस के साथ में कनेक्ट किया जाता है। एसएमपीएस का मतलब है स्विच मोड पावर सप्लाई। कंप्यूटर के अंदर एक एसएमपीएस लगा रहता है, जो कि बाहर से जो एसी करंट आता है उसको लेने के बाद में डीसी में कन्वर्ट करके सारी जो कंप्यूटर के अंदर जितने भी डिवाइसेस लगे हुए हैं उनको देता है। तो उसको कहा जाता है एसएमपीएस। तो एसएमपीएस पे हम सेपरेट बात करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे इसके बारे में, आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी कि एसएमपीएस क्या है, इसकी वर्किंग क्या है। क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसका जो काम रहता है वो एसी करंट को लेना है और डीसी में कन्वर्ट करके इसको बाकी के जो कंप्यूटर के जो भी पार्ट्स हैं उनको सप्लाई करना है, अकॉर्डिंग टू देयर नीड, उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनको देना है।
जैसे SMPS किसी को +5 वोल्ट देगा, किसी को +5, किसी को +12, किसी को -5, किसी को 0 वोल्ट। तो इस तरह से ये SMPS करंट जनरेट करता है और इसकी अपनी अलग वर्किंग होती है, वो हम SMPS की वीडियो में पढ़ेंगे। तो अभी समझने के लिए आप ऐसे समझिए कि ये जो 4 पिन मोलेक्स कनेक्टर है वो कनेक्ट होता है SMPS के साथ में। तो SMPS से इसको पावर मिली और इसने पावर हार्ड डिस्क को दे दी। तो हार्ड डिस्क को पावर मिलने से मोटर घूमेगा, प्लेटर घूमेंगे, वो अपना काम करना शुरू कर देगी। और डाटा केबल का काम है कि इनके बीच में डाटा ट्रांसफर कराना। तो इस तरह से इन दोनों चीज़ों का हार्ड डिस्क के साथ अटैच होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कोई भी एक चीज़ खराब हो जाती है तब हार्ड डिस्क काम नहीं करता है, उस कंडीशन में आपको इनको चेक करना है। तब आगे अगर हार्ड डिस्क फिर भी काम नहीं करता है तब आप हार्ड डिस्क चेक कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये साटा केबल समझ आई होगी, पावर कनेक्टर समझ आए होंगे। SMPS के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, हार्ड डिस्क क्या है, हार्ड डिस्क के पोर्ट क्या है, वो सब समझ आए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।